नमस्कार, मैं कनक। आप देख रहे हैं दैनिक समाचार। आइए नजर डालते हैं आज की कुछ खास खबर की ओर। 4096 किलोमीटर लंबे भारत बांग्लादेश बॉर्डर पर कैटल से ज्यादा ड्रग्स स्मगलिंग हो रही है। गांजा, चरस जैसी नशीली चीजें लड़कियां कपड़ों में छुपाकर ले जाती हैं। भारत में बनने वाली खांसी की दवा फेंसिडिल की बांग्लादेश में सबसे ज्यादा डिमांड है। वहाँ लोग नशे के लिए शराब से परहेज करते हैं, इसलिए वे फेंसिडिल पीकर नशा कर रहे हैं। भारत में इसकी 100 मिलीलीटर की बोतल करीब 150 रुपए में मिलती है। तस्कर बांग्लादेश में इसे 1500 रुपए से लेकर 2000 रुपए तक में बेच रहे हैं। ड्रग तस्करी के मॉडल को समझने के लिए टीम भोपाल से 1500 किलोमीटर का सफर कर भारत बांग्लादेश बॉर्डर पहुंची। हमने मुखबिर, लोकल पुलिस, BSF और इंटेलिजेंस अफसरों से बात, ग्राउंड जीरो से इनपुट जमा किए और फिर ये रिपोर्ट तैयार की है। मुर्शिदाबाद से करीब 50 किलोमीटर दूर जालंगी ब्लॉक बांग्लादेश बॉर्डर से एकदम सटा हुआ है। बांग्लादेश से इसकी दूरी महज 2 किलोमीटर है। लोकेशन और जियोग्राफी की वजह से यह गांव तस्करी का अड्डा बन गया है।